हे वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। उम्मीद करती हूँ आप लोग होंगे बिल्कुल ठीक। हम लोग भी आप लोग की दुआओं से हम बिल्कुल ठीक। तो आज का व्लॉग होने वाला है बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प। इसमें मैं बताने वाली हूँ कि कफ को कैसे रिलीफ दिया जाए, ठीक है। जिनको बहुत ही ज़्यादा कफ होती है और सिरप्स और मेडिसिन ले लेके वो थक चुके हैं और कुछ भी असर नहीं हो रहा, क्योंकि कफ एक ऐसी चीज़ है, जब आपको खांसी होती है तो आपका सारा जो बॉडी होता है, पसलियाँ होती हैं, पेट होता है, ये सारी चीज़ें जो होती है बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ में आ जाती हैं। और ये वाला जो अगर आप लोगों को मैं रेमेडी बता दूं, अगर आप लोग ये कर लोगे तो पुरानी से पुरानी खांसी और पुराने से पुराना जो भी बलगम खांसी जो आपको इरिटेट कर रहा है, तंग कर रहा है अंदर, वो सारा क्लियर हो जाएगा। तो आप लोगों ने ये व्लॉग मेरा पूरा ही देखना है। और अगर अभी आप लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दे, ताकि मेरा हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो चलते हैं हम लोग अपनी रेमेडी की तरफ और मिलते हैं रेमेडी के बाद। रखना अपना बहुत सारा ख्याल। एंड वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल 5 स्टार फैमिली। कैसी हैं आप? आज स्कूल गई थी आप? नहीं, वाई? मैंने बोला नहीं पूरी करनी है। झूठी। मैं आज आप रेमेडी शेयर कर रही हैं, कोई कफ की रेमेडी है। और ये मामा ने दालचीनी पीस के रखी है। ये देखिए गाइस, ऑरेंज, एक ऑरेंज है, एक स्पेशल सबर काला नमक है और ये काली मिर्च है, ठीक है। तो और शहद सर्दी के मौसम में जो है, मतलब कि ये हमें आपको जैसे कि पता है सबके होते हैं गले ख़राब, तो हमारी मामा का भी गला है ख़राब, खांसी कफ, हाँ कफ से कफ का टोटका है। और ये है हनी जो हमें आया है कोयत से। ऐसे आपने ऑरेंज को करना है कट और ये बीज में से निकालने हैं इसके सीड्स, बीज। ये मैंने रेमेडी फेसबुक पे देखी थी और मैंने अपनी फेसबुक पे शेयर भी की थी। पता नहीं आप लोगों ने देखी है या नहीं। बहुत फारिग तो लोग जब हैं, नहीं मैंने देखी होगी। कल ये रेमेडी मैंने इस्तेमाल की तो मुझे बहुत फ़ायदा हुआ, तो मैंने सोचा चलो मैं एक दफ़ा फिर सबको दिखा दूँ और शेयर करो। शेयर ये लड़की कुछ कहना चाहती, जी बोलें बाजी। गाइस मैं ये कह रही हूँ, जब आप लोग इसे खाओगे ऐसे अंदर का जूस ऐसे बनाओगे नहीं ना, अच्छा टेस्ट बिल्कुल नहीं होगा। लेकिन आराम तो मिलेगा ना। है और ना? जब किसिया ने कल खाए हैं गोल गप्पे, तो इसका भी गला हो गया है खराब। चूल्हे को करना है आपने इग्नोर, क्योंकि चूल्हा है हमारे मालिक मकान का। हम साफ करते हैं, लेकिन अब ये हो रहा है बहुत गंदा, ठीक है, क्योंकि अभी अभी इस पर काम हुआ। और इसको ऐसे गैस पे रख देना है। डालनी है, ये है काला नमक थोड़ा सा, काला नमक, गाइस काली मिर्च। इसके अंदर जो आपने होल किया है उसमें डालना है, उसमें डालना है। दालचीनी आपने ली थी, 2 टुकड़े लिए थे मैंने, पीस लिए थे। ये दालचीनी का पाउडर थोड़ा थोड़ा सा यूज़ करना है। ये शहद एंड में, शहद कोई भी शहद आप यूज़ कर सकते हैं। ये हमारा स्पेशल शहद है फ्रॉम कोयत। 1 टीस्पून नहीं, 1 नॉर्मल स्पून। छोटा वाला डाले, मेरे को मिला नहीं तो मैंने ये डालना। ये लोग समझेंगे हमारे घर में टीस्पून है ये इतना सा बस डाल, थोड़ा सा इसको पकड़े देना और इसको गरम ही खाना है। हाँ, और गरम ही खाना। और ये देखें ये ब्लैक ब्लैक हो रहा है नीचे से, थोड़ा सा जल जाएगा कीड़ू। और फिर इसके बाद कोशिश करें कि आप कुछ ना खाएं। तो मामा और क्या आप कहना चाहोगी सर्दियों के हवाले से? मामा को सर्दी बिल्कुल नहीं पसंद। मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। मेरे को सर्दी बहुत पसंद
जितना मैं सर्दी से बचती हूँ उतनी मुझे लग जाती है सर्दी। इसलिए मैंने अभी सारे ये बर्तन धो के हाथ गीले हो रहे ठंड लग रही। तो आज गर्मी है, तेज ठंड इससे नहीं है, तो इसलिए मेरे को लगा हुआ है। वैसे गोलगप्पों का अगर अलग ही टेस्ट था। सुनाओ क्या सुना? पाइन मुझे पोइम्स नहीं आती। मेरे से सुन के नहीं करते। चलो मैं कैमरा आपकी तरफ करती हूँ तो आप सुना दो। मैं क्यों सुनाऊं? मैं छोटी हूँ, आप बड़ी हो। सॉरी, मुझे कोई पोइम्स नहीं आती। आरव को पता नहीं किस स्कूल में ये सारे पढ़े, इतनी ABCD ना आती है। मामा को बता, ये नहीं पता कि आलू किससे आता है। हाँ। नाम से। हाँ, नाम से ही आता है आलू लेकिन नाम से आएगा तो हमारे सर पे आलू बन जाएगा। लेकिन जब पौधा उड़ता है, बन गया दादू का। इसके अंदर सारा वो हो जाएगा और ये जब थोड़ा सा आपको खुद नजर आएगा कि अंदर से ये सब चीजें बॉईल होके खुद ही मिक्स हो रही है। और इसका इतनी स्मेल है ना, जल रहा था ना। ये हाँ, देखिए। जलना चाहिए ये लाइक हाँ, दिस। ऐसे ताकि वो गर्म हो जाए। और इसको और गरम गरम ही खाना है, गरम-गरम ही ऐसे खाना है, करके ऐसे थोड़ा मिक्स कर करके आप इसको खाएं। हाल और वाकई उसके में बाद ये उसके बहुत इफेक्टिव है। मामा ने कल बहुत ये बुरी किया हालत है है। और मामा पूरी रात खांसी और इतनी मेडिसिन्स खाई हैं, लेकिन फिर भी कोई असर नहीं, सफर फर्क नहीं पड़ा। फर्क और इससे मामा ने आज ये सेकंड डे और मामा इसको खाएंगी और फिर ठीक हो गया, मस्तियाँ करेंगे। टेस्ट भी अच्छा खाने में, ये नहीं कि टेस्ट कड़वा या कुछ ऐसा, बहुत मजे का टेस्ट है। करके देखें आप लोग, आपको खुद ही पता चल जाएगा। पर किजिया कोई टेस्ट बुरा लग रहा है। इसलिए तो मैम है ना मैम। गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं हूँ ये ले सबकी सकते हैं। मैम। जाओ। एक बाइट, एक थोड़ा सा स्पून, बहुत मजे का। और अब हम कैप्चर करेंगे किजिया के फेस के रिएक्शंस। किजिया मेडिसिन समझ के खाओ। ये मेडिसिन समझ में बहुत गंदा टेस्ट। यम्मी है। दादा आपको यम्मी लग गया, लेकिन मेरे को नहीं यम्मी लगा। सही है। आप लोगों को लेना है एक कीनू को रखना है स्टोव के ऊपर, चूल्हे के ऊपर रख देना, आग को जला लेना। ठीक है, स्टोव के ऊपर जब आप लोग कीनू को रखोगे, उसको आप लोगों ने जलाना है, लाइक उसको एक ब्लैक कर लेना है। और पहले उसको आप ऊपर से होल करोगे कीनू के अंदर। कीनू को होल करके उसके जो सीड्स हैं, उसके जो बीज हैं, आप लोगों ने थोड़े से बाहर निकाल लेने हैं। और उसके अंदर काली मिर्ची, दालचीनी का पाउडर और ब्लैक पेपर, काला नमक जो होता है, काला नमक होता है, काली मिर्ची होती है, दालचीनी का पाउडर होता है। ये 3 चीज़ें आप लोगों ने चुटकी चुटकी डालनी है। और 1 चम्मच आप लोगों ने शहद का डाल देना है। आप लोगों ने उसको रख देना है चूल्हे के ऊपर, डायरेक्टली रख लेना है। कोई भी चीज़ चूल्हे के ऊपर रख के उसके ऊपर नहीं रखना, डायरेक्ट आग के ऊपर वो कीनू रखोगे आप लोग। और उस कीनू को अंदर जब वो बॉईल आ जाएगा, जो हनी आप डालोगे तो उसमें बबल्स बन जाएंगे, तो आप लोगों ने स्टोव बंद कर देना है। उसको आपने बंद कर देना। उसके बाद आप लोगों ने स्पून से उसको अच्छे तरीके से खा लेना है। और नीम गर्म ही खाना है, ना कि आप लोग को ठंडा करके खाना है। खाने के बाद उसके बाद आप लोगों ने करना है थोड़ा सा अपना ख्याल, परहेज करना है, कुछ ना खाया पिया, कुछ भी नहीं करना और आराम से लेट जाना है। सो आई होप आप लोग करोगे ये, और मुझे ज़रूर बताना कि ये कितना असर कर रहा है आप लोगों को। सो आई होप आप लोगों को ये व्लॉग पसंद आया होगा। ये छोटी सी शेयरिंग आप लोगों के साथ जो की हुई है वो बहुत ही अच्छी लगी होगी और ये बहुत अफेक्टेड है। आप लोगों ने ट्राई करना है और आप लोगों ने ज़रूर मुझे कमेंट में बताना है कि आप लोगों को कितना इससे फ़ायदा मिला है। ठीक है, आप लोगों ने इसको करना है ज़रूर ट्राई। आप 2-3 दिन लगातार इसको लेना है, भले सोने के पहले आप लोग ले लो,
या सोने के बाद, लेकिन इसके बाद थोड़ी देर तक आप लोगों ने कुछ खाना पीना नहीं है और आप लोगों ने ये डेली 3-4 दिन खा पी के, और इसके दौरान आप लोग कोई सिरप ना लेना, कोई मेडिसिन ना लेना, ताकि आपको पता चले जो मैंने आप लोगों को ये रेमेडी बताई है ये कितनी ही असरदार है। तो आप लोगों ने मेरे सारे ही व्लॉग्स देखने हैं, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा करना है सपोर्ट, अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ करना है शेयर, और अपना बहुत सारा ख्याल रखना, हमें और हमारे घराने को रखना आप लोग अपनी दुआओं में याद।